हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। वेलकम टू माय चैनल टेक्नोलॉजी यू एंड मी में। आप लोगों की डिमांड पे आज मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ। कृपया इस वीडियो को अंत तक देखें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो विदाउट वेस्टिंग द टाइम, सो लेट्स गेट स्टार्टेड टू रिवील द कंपैरिजन बिटवीन जो कि है हमारा पोर्ट्रॉनिक का और वी कूल का, जो कि आप लोगों की डिमांड पे है, लेके आया हूँ। तो काफ़ी दोस्तों ने पूछा है कि सर आपका वी कूल का वीडियोस काफ़ी अच्छा लगा, तो हमें इसका कंपैरिजन बताइए पोर्ट्रॉनिक के साथ, जो कि अंडर 2000 रुपीज़ के अंदर आते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम साउंड क्वालिटी चेक करते हैं। वी कूल का ऑलरेडी मैं रिव्यू कर चुका हूँ, जो कि मैं ऊपर आई लिंक में इसका लिंक दे दूंगा। तो जिन दोस्तों को जो नए हैं, इनको इनकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू देखना है तो उस आई लिंक पे बटन पे क्लिक करें और देख सकते हैं। पोर्ट्रॉनिक का भी मैं ऑलरेडी आई लिंक पे मैं इसका लिंक दे दूंगा टू सी द अनबॉक्सिंग एज वेल एज द रिव्यू ऑफ दिस पोर्ट्रॉनिक साउंड ड्रम। तो अभी हम इन दोनों की साउंड टेस्टिंग करते हैं, जो कि हमारा है ये है। तो ऑलरेडी मैं इसको पेयर कर चुका अपने फ़ोन के साथ, तो अब मैं इसको साउंड टेस्टिंग करके देखते हैं। वॉल्यूम काफ़ी लाउड है दोस्तों। अब हम इसकी वो साउंड टेस्टिंग करते हैं। Bluetooth mode. पहले हम इसको पेयर कर लेते हैं। Maximum volume. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring with emotion, following the light that sets me free. दोस्तों दोनों 90-20 का कंपैरिजन है, ठीक है। बट ये है कि इसमें आपको जो कॉम्बिनेशन है फ्रीक्वेंसी का, हाई मिड लो का इक्वल मिलेगा। इसमें सिर्फ हाई लो और मिड का मिलेगा, हाई का थोड़ा मिस है यहाँ पर, क्योंकि ये 150 टू 15 किलोहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है इसका। अप टू 20 किलोहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है इसका, 20 से लेकर 20 किलोहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है, जो कि डिसेंट है, जो कि एक चाहिए सुनने म्यूज़िक सुनने के लिए, ठीक है। तो अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें, तो कनेक्टिविटी में इसमें आप सिर्फ ऑक्स और मेमोरी एसडी कार्ड मिलता है। इसमें आपको ऑक्स और यूएसबी मिलता है। सेकंड थिंग इज आपको इसमें एफएम रेडियो भी मिल जाता है, जो कि इसमें अवेलेबल नहीं है, पर बॉक्स पे क्लेम लिखा हुआ है, पर इसमें नहीं है। साउंड क्वालिटी की बात है तो 19-20 का कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, ठीक है। तो ये अब आपके ऊपर है कि आपको ये परचेज करना है कि ये परचेज करना है। बहुत हर इक्वल, ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप लोगों की डिमांड पे मैं दोनों का कंपैरिजन करके दिखा चुका हूँ, ठीक है। तो जल्दी मैं एक और नया वीडियो लेके आऊँगा, जो वी कूल के कंपैरिजन के साथ कंपेयर करूँगा इस वी कूल को इन्फिनिटी के साथ, कि इन्फिनिटी का कैसा है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। और तब तक के लिए खुश रहें, सेफ रहें। बाय बाय।